Hi guys, welcome to our new YouTube channel TEJAS Circular, and today we are going to unbox this brand new speaker brought to you by SONY. Its name is SONY, so let's unbox it and see what the box contains. And in the end of the video, please comment below and like and share this video and subscribe the channel. So let's unbox it. यहाँ पे है हमारे पास स्पीकर का बॉक्स, तो इसे खोलते हैं जल्दी से। अच्छी पैकेजिंग है और यहाँ पे आपको मिलता है एक स्पीकर, मेन यूनिट है इसकी। यहाँ पे आप देख सकते हैं सोनी की ब्रांडिंग, ऊपर थोड़े बेसिक से बटन, NFC लोगो। आप इससे अगर आपके फ़ोन में अगर NFC है तो आप इसे पेयर कर सकते हैं अपने फ़ोन के साथ। और पीछे रबड़ की स्ट्रैप, शायद ये वाटरप्रूफ कोटिंग को प्रोटेक्ट करने के लिए है। और यहाँ पे आपको एक USB पोर्ट, USB Type-C पोर्ट और ऑडियो जैक मिलती है। तो इसे बंद करते हैं और साइड में रखते हैं। अंदर बॉक्स के है यहाँ पे एक बेसिक सा पेपर स्टफ, एक वारंटी कार्ड और एक क्विक स्टार्ट गाइड और एक और चीज़ है अंदर। अच्छा, USB Type-C to USB केबल। तो इसे रखते हैं इन सबको साइड और मेन स्पीकर को रखते हैं सामने। इसमें वैसे बहुत सारे खूब फीचर हैं, एक्स्ट्रा बेस मोड, लाइव साउंड मोड और स्टैंडर्ड मोड। इसके 3 मोड हैं। इसमें आपको एवरेज 24 आवर्स की बैटरी लाइफ मिलती है अगर आप इसे स्टैंडर्ड मोड और लाइटिंग फीचर ऑफ करके चलाएं, वरना ये 4 to 5 आवर्स की बैटरी देता है अगर आप इसे लाइव साउंड मोड पे चलाएं और लाइटिंग फीचर ऑन करके चलाएं। तो मैं आपको डेमो के लिए इसे जल्दी से बूट अप करके आपको डेमो देता हूँ। तो देख सकते हैं ये हो गया मेरे फ़ोन से कनेक्ट। इसमें एक और अच्छा फीचर है कि जब भी आप इसे बूट अप करेंगे तो ये अपना बैटरी स्टेटस आपको दे देगा। तो आपको कोई डेमो सॉन्ग प्ले करके दिखाता हूँ। आपको लाइट में इसके लाइटिंग फीचर का अंदाजा नहीं होगा, तो एक बार मैं इससे लाइट ऑफ करके दिखाता हूँ चला के। तो अब देखिए, अब मैंने इसका स्ट्रोब लाइटिंग फीचर ऑन कर दिया है और लाइट्स कर दिए हैं ऑफ। तो अब देखें इसका साउंड डेमो। तो देखा क्या खूब चला है इसका लाइटिंग फीचर। तो अब आते हैं वापस वीडियो के एंड पे। तो दोस्तों कैसी लगी आपको आज की वीडियो, कमेंट सेक्शन में कमेंट करना ना भूलें। अगर आप इसका एक और डिटेल सेशन चाहिए तो कमेंट करके बताइए हमें, और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो आज के लिए फिलहाल जय हिंद, वंदे मातरम।